अब बहुत से लोगों को दिक्कत होती है कि कौन से गियर में कितनी स्पीड होनी चाहिए। जी जी। तो अपन ये बताएंगे कि कौन से गियर में कितनी स्पीड होती है। पहला गियर होता है सिर्फ 0 का गाड़ी बढ़ने के काम आता है। जी। दूसरा गियर होता है 20 का। 20 का। तीसरा गियर 30, चौथा गियर 40। जी। ठीक है। 30, फिर कोई टर्निंग, कोई ब्रेकर्स आता है हाँ। तो अपन तेज स्पीड तो निकालते नहीं 40 में। अगर फोर्थ गियर में जा रहा है तो 40 में तो निकालेंगे नहीं। निकालेंगे। तो उसमें कौन सा गियर आएगा वापस? सेकंड गियर आएगा। और स्पीड कितनी होनी चाहिए? 20। ठीक है। तो गाड़ी को स्टार्ट करें अपन। ठीक है, स्टार्ट करो गाड़ी को।